पागल वागल है भाई, पागल वागल है क्या तू? कौन है तू भोसड़ी के? हेलो व्हाट्सअप एवरीवन, दिस इज राजू भारती लेकर आ गए हूँ एकदम झकास की वीडियो। जाओ वीडियो को देखो, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो, गर्दा उड़ा दो। गर्दा भाई का चैनल है, सब्सक्राइब करो। वो फाड़ फाड़ रिएक्शन मिले हैं। चलो वीडियो के बाद मिलते हैं। जाओ। कौन हो आप? भूखड़ बुकर तो अपने पैसा करके खाओ ना आप। खिला दो ना यार आप पागल वागल हो क्या? क्या हो गया आपको? अबे भाई पागल भाई क्या है क्या? ले खा भाई, दे गोलगप्पे दे, टेस्टी है। ले खा, मैं खिलाऊंगा। ला ले ना, ले ले खा खा, ले पानी पी, ले भाई पी पी पानी पी, टेस्टी है। और दे भाई दे। क्या हो गया भाई? कमाल का है। क्या क्यों आ रहे हो? भूख लगी है। आप अपने पैसे को खाओ ना। क्यों? आप खिला दो। पैसे नहीं है। ये पैसे नहीं आपके पास? नहीं, गरीब हूँ। अरे यार ऐसे क्यों खा रहे हो यार? आप क्यों खा रहे हो यार? खाओ नहीं। यार लो लो, तुम ही खाओ, लो तुम ही खाओ, हमें नहीं खाना। चलो ये लो, एक और खाओ। ये भी डंडा खा दो क्या? क्यों खिलाते भाई? ये देखो। कौन है भोसड़ी के तू? हैं? दे तू। भाई पागल हो गए हो क्या? अरे नहीं, खाने दे, बेचारा ज्यादा ही भूखा है। खा अरे हद है। खा भाई खा, और दे भाई ले। आराम आता। ना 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 खा, भूख ज्यादा लगे तुझे, खा। पैसे आप दोगे? पैसे नहीं है मेरे पास, आप दोगे। भैया हम नहीं देंगे। क्यों नहीं दोगे? हम नहीं देंगे। और खिलाओ, ये देंगी मैम। बहुत धनी, अमीर है। नहीं भैया अमीर है, अमीर है, बहुत अमीर, अमीर घर की लड़कियां। खिलाओ खिलाओ खिलाओ। हम नहीं खिला रहे, चलो यार। सुनो तो, सुनो तो, अबे हमें तो खाने सुनो तो यार, खिला दो। अच्छा अब खा लो। खा लो पक्का? हाँ हाँ खा लो ना। नहीं यार थैंक यू, मैं मजाक कर रहा था, उधर कैमरा लगा हुआ है। मेरे को मजाक कर रहा था, उधर कैमरा लगा, एक बार हाय कर दो। पागल है क्या? पागल हो क्या? क्या करे जा रहा है? नहीं है अपने अबे जा यहाँ से, चल। क्या करे जा रहा है? खाऊंगा मैं। कौन है तू भोसड़ी के? मैं पागल वागल है भाई, पागल वागल है क्या तू? पानी पूरी खाने वाला। गांड मराना यहाँ क्या कर रहा है? गांड मरवाने तुरंत खाने आया हूँ। खिला दो। खा। चला भाई। डायरेक्ट मुंह पे तो क्या क्या चूतेबंदी कर रहा है? जा यहाँ से। खाने तो दे भाई, भूखा हूँ मैं। खा ले अपने आप, लेके कहीं और जाके। हाँ इधर दे तू। क्यों खाने तुझे? नहीं खिलाएगा, हट यहाँ से। मर्डर कर दूंगा मैं। हाँ। रोक रोक, खाने चल भाई। यार उधर देख, मजाक कर रहा हूँ। तो कैसी लगी वीडियो? अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। गर्दा उड़ा दो। गर्दा भाई का चैनल है, सब्सक्राइब कर लो। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इंस्टा और फेसबुक पर जाओ, फॉलो करो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी सपोर्ट करते रहो। भाई का चैनल है, सब्सक्राइब कर लो। आ जाओ। Can anybody out there hear me?